हाय कुकोहॉलिक्स, वेलकम टू शिप्रास किचन। और हमेशा की तरह हम कुछ हेल्दी बनाने वाले हैं। तो आज की जो रेसिपी है उसका नाम है स्पिनच एंड स्ट्रॉबेरी सैलेड। हमें चाहिए एक बोल, इसके अंदर जाएगा लाइम जूस, सॉल्ट, लिटिल बिट ऑफ पेपर, स्लाइस्ड अनियंस। ये मैंने पहले ही डाल दी हैं ताकि ये लेमन जूस के साथ एकदम पिंक कलर के हो जाएं। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ऑलिव ऑयल। अब इसके अंदर जाएंगे ये रेड पेपर्स, क्यूकम्बर एंड स्पिनच, जो कि हमने अच्छे से धोकर चॉप कर दी है। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए ताकि ड्रेसिंग हर सैलेड, हर वेजिटेबल पे पहुंच जाए। और अब फ्रेशली चॉप्ड स्ट्रॉबेरीज अच्छे से मिक्स कीजिए एंड योर सैलेड इज रेडी। तो चलिए इसको प्लेट करते हैं। इसको स्ट्रॉबेरी से गार्निश करें ऊपर से। और ये लीजिए, आपका स्पिनच एंड स्ट्रॉबेरी सैलेड तैयार हो गया। एंजॉय योरसेल्फ।